ये जो ट्रैक्टर आप अभी देख रहे हो ये हाई स्पीड की वजह से पलट गया है। ट्रैक्टर खेती के लिए बनाया गया है, ना कि रेस के लिए। जिंदगी के सफर में एक गलती पूरी फैमिली की खुशी को छीन सकता है, इसीलिए हमेशा संभल के चलिए, क्योंकि अपना और अपनों का भरोसा आपसे है। ट्रैक्टर को ट्रैक्टर की तरीके से इस्तेमाल कीजिए, बाइक को बाइक के तरीके से और कार को कार की तरीके से। बाकी संभल के चलने में आपकी भी खुशी है और सामने वाले की भी खुशी है। बस इसी मैसेज के साथ में मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में।